नमस्कार, मैं दीपक कुमार चक्रवर्ती। मेरा ये दूसरा वीडियो है। पहला मैंने बासा के ऊपर बताया था। अभी ये जो देख रहे हैं इसको काला बासा कहते हैं। फूल जैसा कि दिख रहा, बहुत ही खूबसूरत। और ये बीज बन रहा है इन फूलों से। और यहाँ नीचे भी है फूल, इसको काला बासा कहते हैं। तो काटे इसमें, और ये खासकर बासा के जो फ़ायदे हैं, सारे फ़ायदे इसमें पाए जाते हैं। ये काला बासा खासकर दमे रोगों के लिए ये कारगर है और ज़्यादातर काढ़े के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। काढ़ा, इसके पंचांग इस्तेमाल किए जाते हैं और इन पत्तियों को तोड़ के पानी का 1/4 रहने पर उतार दिया जाता है, अगर काढ़े के रूप में हम इस्तेमाल करना चाहते हैं। अन्यथा इन पत्तियों को पीस के भी हम ले सकते हैं। ये पार्क में मैंने इस पेड़ को लगाया है घेरे के अंदर, ताकि ये सुरक्षित रहे। इनमें कांटे भी होते हैं, देख पाएंगे। ये कांटे हैं इनमें, तो हाथ में भी लगने का संभावना रहती है। इसका सावधानी से पकड़ना पड़ता है। और जैसा बासा के बारे में मैंने बताया था कि सर्दी, खांसी, जुखाम, वायरल फीवर तथा दमा, इन सारे रोगों में इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं और ये संपूर्ण सुरक्षित भी है। ये पेड़ जैसा कि हम देख पा रहे हैं, ये झाड़ी नुमा पेड़ है और देखने में भी अच्छा लगता है और जड़ी बूटी के रूप में भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा कांटे हैं इसमें, इसके अलावा बाकी इस पौधे का और कोई नुकसानदेह साइड नहीं है। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस बासा का परिचय आपको मिला होगा और आप लोग इसको इस्तेमाल कर पाएंगे अपने सर्दी, खांसी, जुकाम, खासकर दमा रोगों में इसका उपयोग किया जाता है। इसको काला बासा कहते हैं, जैसा कि हमने बताया। और मैंने इसको लगाया इस पार्क में ताकि ये सुरक्षित रह पाए इस घेरे के अंदर। मैंने साइड में भी लगाया था, तो लोगों ने तोड़ दिया। अब मैं ये जैसे कि देख रहे हैं पार्क है, मैं इसकी देखभाल भी करता हूँ। शहर में है पर शौक़ है पेड़ पौधों से, और उसके साथ अगर जड़ी बूटी का कुछ पौधा हो, लोगों का भलाई भी हो सके, यही मेरी कामना है कि इन पेड़ पौधों से लोग परिचित हो और अपने लिए तथा समाज के लिए काम आ सके। संपूर्ण सुरक्षित तथा निरापद पेड़ पौधा, इनकी देखभाल करना भी हमारा फ़र्ज़ है और संरक्षण करना भी हमारा फ़र्ज़ है। और आज मैं इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करना चाहता हूँ। धन्यवाद।